ओ ओ अस्सलाम वालेकुम जी। गाड़ी है जी होंडा सिविक, फॉल्ट है ब्रेक नॉइज। शुरू करते हैं और देखते हैं जी क्या है जी। पैड खत्म हो चुके हुए जी बिल्कुल। चलिए ब्रेक्स वाला मामला क्लियर हो चुका है। प्रॉब्लम है जी इंजन ऑयल लीक होता है जिनका। लीकेज जरा चेक कर रहे हैं। पीवीटी वेल्व का रिंग जो है ना जी वो लीक हो गया, वो रिंग हार्ड हुआ है। गाड़ी क्लियर हो चुकी है जी हमारी। दो प्रॉब्लम के साथ आई थी, एक ब्रेक नॉइज और दूसरा इंजन ऑयल लीक हो रहा था जी। ब्रेक नॉइज ब्रेक पैड्स की वजह से थी। ऑयल जो है वीवीटी वेल्व लीक कर रहा था जी, इंजन ऑयल। और रिंग उसका रिप्लेस कर दिया जी, और ऑयल लीकेज खत्म हो गई है और ब्रेक पैड्स चेंज किए हैं, आवाज़ भी खत्म हो गई है जी।